रोजा एक मजहबी अमल है रमज़ान अल मुबारक के रोजे से सेहत के मुतालिक कुछ हैं। वजन में कमी रमजान के रोजे के दौरान कैलोरीज की मकदार कम होने की वजह से वजन में कमी का बायस बन सकते हैं ताहम अगर रमजान के बाद खाने के मामूल दोबारा शुरू हो जाए तो वजन में कमी का ये अमल तवील मुद्दत में बरकरार नहीं रह सकता बेहतर प्रोफाइल कुछ मतलब कोलेस्ट्रोल एल डी एल कमी, जो कल्बी सेहत के लिए फायदा मंद है खून शुगर रेगुलेशन रोजा खून में शुक्र की सतह को मनज्म करने में मदद कर सकता है खास तौर पर टाइप दो जिया अफराद में त जियाबीतस के शिकार अफराद को रोज़ा रखने से पहले सेहत की देखभाल फ़राहम करने वालों से मशवरा करना चाहिए ताकि ये यकीनी बनाया जा सके कि यह महफूज तरीके से और मौसर तरीके से किया जा सकता है बेहतर जहनी वजाहत बहुत से लोग रमजान के रोज़े के दौरान जहनी तौर पर तरोताज़ा और रूहानी तौर पर तरक्की के एहसास की इतला देते हैं जो मजमू तौर पर तंदरुस्ती और जहनी वजाहत में मुनत हो सकता है। बेहतर नजमो जब्त और खुद पर काबू रोजा रखने से अफराद में नजम जब्त और खुद पर काबू पाया जा सकता है जो रमजान के महीने से आगे बढ़ सकता है और तरह जिंदगी के इंत पर मस्बत असर डाल सकता है हाइड्रेशन और पानी की कमी के खदशात रमजान के रोजे के दौरान बुनियादी खदशा में से एक पानी की कमी है खास तौर तो पर गर्म मौसम वाले इलाकों में अ रोजे के औकात में लोगों के लिए यह जरूरी है कि वो पानी की कमी को रोकने के लिए रोजा न रखने के औकात में मुनासिब तरीके से हाइड्रेट करें नींद के अंदाज में खलर कुछ लोगों को खाने की आदत और खाने के औकात में तब्दीली की वजह से रमजान के दौरान नींद में खलल पड़ सकता है जो नींद के मजमू मैार को मुता कर सकता है और दिन में थकावट का बायस बन सकता है हजमे के मसायल सुबह से पहले और शाम के खाने सहरी और अफतार के दौरान भारी तली हुई चीजें खाने खाने से हाजमे के मसाइल जैसे सीने की जलन और कब्ज का बन सकते हैं। बात की कमी रमजान के रोजे के दौरान जरूरी अज्जा की नाकाफी मकदार खास तौर पर अगर खाना मुतवाजन ना हो वक्त के साथ साथ की कमी का बायस बन सकता है यह खास तौर पर कमजोर अफरा जैसे बच्चों हामिला खात बूढ़ों और बाज तिब्बी हालात के हामिल अफराद के लिए तशवीश का बायस बन सकता है पटों का नुकसान प्रोटीन की मकदार के बगैर तवील रोजा रखने से पठों में कमी वाक़ हो सकती है तौर पर अगर जिसमानी सरगर्मी की सतह बरकरार न रखी जाए रमजान के रोजे रखने वाले अफराद के लिए ये जरूरी है की वो अपनी सेहत को मतवाजन गजा को बरकरार रखने हाइड्रेट रहने, रहने मुनासिब आराम हासिल करने और अगर उन्हें सेहत की कोई बुनियादी हालत खदशात है तो तिबी मशवरा हासिल करें मजीद ब जिसम को सुनना और अगर कोई खास तकलीफ या सेहत के मसाइल का सामना हो तो रोजा तोड़ना भी जरूरी है